तो हमारा डाइवेटर ये 2 पीस है दोस्तों, जो लगा हुआ है, एक मोटर का और एक स्पाउट है और ये मोटर का पॉइंट है। और यहाँ पे हमारा गर्म और ठंडा पॉइंट दे दिए हैं, एक टंकी का है और गीज़र का। ये हमारा काउंटर वाश बेसन आ जाएगा और वेस्टेज पानी निकलने का ड्रेनेज ये है। और आगे जैसे बढ़ेंगे, जैसे कि देख सकते हो, ये हमारा इधर सीट का पॉइंट आ गया है, जेड स्प्रे का इधर बन जाएगा दोस्तों। सीट का पॉइंट ये आ गया है, यहाँ से पाइप चढ़ जाएगा और यहाँ पे हमारा एक पॉइंट दे दिए हैं जो जेड स्प्रे काम करेगा। और यहाँ पे हमारा वाश बेसन